थाने के बाहर गोलियां चल रही थी और अंदर में पुलिस खर्राटे भर रहे थे। बाहर खून से लथपथ युवक मदद की गुहार लगा रहा था और अंदर पुलिस वाले यह कहकर पल्ला झाड़ रहे थे कि यह दूसरे थाना क्षेत्र का मामला है। यह सब कुछ हुआ पटना के मोइनुल हक स्टेडियम में, जहां एक तरफ कदम कुआं थाना है तो दूसरी तरफ सीआरपीएफ की बटालियन। लेकिन अपराधियों का दुस्साहस देखिए, सुबह सुबह ताबड़तोड़ फायरिंग किया जिसमें एक युवक की मौत हो गई जबकि 2 जख्मी हैं। घटना के पीछे रंगदारी की मांग बताई जाती है। कदम कुआं थाने के सामने इन लड़कियों और लड़कों को देखिए, सभी काफ़ी गुस्से में हैं। ये सभी सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं और स्टेडियम में फिज़िकल ट्रेनिंग करने आते हैं, जहां आशीष गुप्ता नामक युवक उन्हें ट्रेनिंग देता है। लेकिन आज इनकी आंखों के सामने जो हुआ उससे इन्हें वर्दी वालों के प्रति नफरत हो गई है। यही हुआ है कि हमारा लड़का आया सबको ट्रेनिंग कराने के लिए, फिजिकल कराने के लिए सब लड़कन बच्चन के, तो वो हमारा लड़का पर गोली चलाने लगा और कुछ बोला कि तुम हमको 5 लाख रुपया दो, रंगदारी टेस्ट नहीं तो तुमको जान मार देंगे। हमारा लड़का बोला कि हम कहाँ से देंगे 5 लाख रुपया। जब हमको लड़का बोला कि कहाँ से, तुम मार दो, मुझको मार दो गोली। इतना में उधर जाकर झोपड़पट्टी देने जा करके अब गोली चलाना शुरू कर दिया, तो गोली लग चुका है। घटना स्टेडियम में, मोइनुल हक स्टेडियम में थे, झोपड़पट्टी के सामने स्टेडियम में हुआ है। थाना ही के कैंपस में हुआ है। हाँ, थाने के कैंपस में हुआ है। आशीष तो बच गए, लेकिन एक गोली ट्रेनिंग करने आए अमरनाथ झा को सीने में लग गई, जबकि 2 अन्य भी जख्मी हुए, जिनमें एक लड़की भी है। घटना की खबर मिलते ही पटना के एसएसपी मनु महाराज ने तुरंत एक्शन लेते हुए कदम कुआं थाने में ड्यूटी पर तैनात ओडी ऑफिसर अरुण पासवान को निलंबित कर दिया। वहीं पटना पुलिस ने घटना में शामिल 5 अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है, जिसमें उनका सरगना भी शामिल है। पटना से बिहार प्लस की रिपोर्ट।